हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल मोंजी। तो दोस्तों, आप भी अपने आईफोन में मूवी या सॉन्ग सुनते हो और उसकी आवाज़ आपको कम सुनाई देती है। जैसे आप वॉल्यूम बटन को प्रेस करते हो फुल करने के बाद भी आपको आवाज़ है जो कम सुनाई देती है। तो आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एंड्रॉयड जैसी आवाज़ को कैसे मूवी और देख सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग ऑप्शन पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको सिंपली नीचे आना है। जैसे ऐसे ऑप्शन आ जाएगा, उसके बाद आपको सिंपली एक्सेसिबिलिटी पे जाना है। एक्सेसिबिलिटी पे जाने के बाद आपको नीचे आ जाना है। इसमें नीचे बहुत सारे ऑप्शन है। इसमें एक ऑडियो एंड विजुअल ऑप्शन है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो हेडफोन अकोमोडेशन है इसको सिंपली ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद आपको जो नीचे 3 ऑप्शन है, बैलेंस टोन, वोकल रेंज एंड ब्राइटनेस, तो जो वोकल है बीच वाला ऑप्शन है वोकल रेंज, इसको आप सिंपली क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको साइड मॉडरेट एंड स्ट्रॉन्ग है, आपको स्ट्रॉन्ग पे क्लिक कर देना है। जैसे साइलेंट पे तो मॉडरेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी जो मूवी है वो आपको फुल आवाज़ के साथ सुनाई देगी एंड्रॉयड की तरह। तो आई होप ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना दोस्तों। थैंक यू।